हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, राधे राधे। तो आप लोग कैसे हैं? तो उम्मीद करती सारे लोग अच्छे होंगे। तो देखिए दोस्तों, आपकी वजह से हम भी अच्छे हैं। तो आज हमारे यहाँ सुबह सुबह बारिश हो गई है, खूब सारी बारिश हुई है। अभी तो काले काले बादल हैं, बिल्कुल लग रही बारिश होगी अभी। बंदर देखो टंकी के ऊपर कैसे सो रहे हैं, तो कितने आराम से बैठे हैं। बहुत काले काले बादल छाए हुए हैं, लग रही बारिश आने वाली है। रागनी हमारी आ रही है ऊपर चढ़ के छत पे। रागनी पता नहीं क्यों उदास है। कबूतर दाना चुंग रहे हैं छत पे। अब रागनी स्कूल जाएंगी।